वैसे तो क्रोकोडाइल को देखकर ये इसके पास जाने से सबकी फटती है, बट इजिप्शियन फ्लावर बर्ड वर्ल्ड का एक ऐसा परिंदा है जो अपनी खुराक मगरमच्छ के मुंह से हासिल करता है। ये बेखौफ होकर मगरमच्छ के मुंह में चला जाता है और इस बर्ड को देखकर क्रोकोडाइल भी अपना मुंह खोल लेता है। फिर ये बर्ड मगरमच्छ के दांतों में फंसे हुए छोटे छोटे मांस को खाकर इसके मुंह को बिल्कुल साफ कर देते हैं। और इजिप्शियन फ्लावर बर्ड को क्रोकोडाइल का डेंटिस्ट भी कहा जाता है। बट सोचने वाली बात यह है कि अगर क्रोकोडाइल चाहे तो कुछ ही सेकंड में इस बर्ड का काम तमाम कर दे, बट आज तक किसी ने भी क्रोकोडाइल को इस बर्ड का शिकार करते हुए नहीं देखा। आपको ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस में दिलचस्पी है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।